आज पता लगाऊंगी कौन कितना ईमानदार है। हाँ जानू, मैं टाइम पर आ जाऊंगा। बस मैडम से थोड़ा खर्चा पानी लेकर आता हूँ। अरे यार क्या मस्त खुशबू है। जानू 1 मिनट होल्ड करो। अरे जानू पार्टी की जुगाड़ हो गई। मुझे तुम होटल में मिलो, मैं अभी आता ये हूँ। राजू तो चोर निकला। चलो फिर से पैसे रख देती हूँ। खुशबू मैडम कहाँ हो आप? अरे बाप रे, इतना सारा खाना। अरे वाह, कितनी मस्त खुशबू है। ओ तेरी, इतने सारे पैसे। खाना गया तेल लेने। मैं इन पैसों को अपनी कमीज में छुपाकर चुपचाप यहाँ से निकल लेती ये हूँ। लड़की भी चोरनी है। इससे तो ये उम्मीद नहीं थी। अब देखती हूँ कौन आता है। चलो यार, आज मैडम से सैलरी लेकर आती हूँ। मैडम जी, अरे बाप रे, ऑफिस में इतना सारा खाना। लगता है आज कोई त्योहार है। अरे मैया रे मैया, मैडम कितना अच्छा अच्छा खाना खाती है। काश ऐसा खाना मुझे भी मिल जाता तो मैं अपने पिग्गू को ले जाती। अरे ये क्या, खाने के नीचे पैसे? दोस्तों, एक तरफ आपकी माँ और दूसरी तरफ ऐसा हो तो आप किसे उठाओगे? मेरी तरफ माँ को उठाने वाले वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में लव यू मॉम जरूर लिखना।